हजारीबाग के विष्णुगढ़ से बड़ी खबर सामने आई है। विष्णुगढ़ के कोनार डैम में एक प्रवासी पक्षी गिद्ध पकड़ा गया है। गिद्ध पर बांग्लादेश का डिवाइस लगा हुआ है। सूत्र, गिद्ध के पैर में रिंग लगा हुआ है। गिद्ध काफी थका हुआ भी लग रहा है। पुलिस फिलहाल मामले की जांच कर रही है। मौके पर पुलिस और प्रशासन के बड़े अधिकारी पहुंचे हुए हैं। हालांकि पुलिस भी इस मामले में कुछ बोल नहीं रही है, लेकिन आसपास लोग डरे हुए हैं। साथ ही गिद्ध के पैर में लगे रिंग में कुछ नंबर भी अंकित है।